अस्सलाम वालेकुम, मैं चौधरी अदनान और आज मैं मौजूद हूँ अपनी एक 272 गज़ की साइट के ऊपर। अगर आप भी अपना घर बनाने जा रहे हैं या बनवा रहे हैं तो आपने इसको मेक श्योर करना है कि अगर आपका प्लॉट भी एक्सकेवेशन जो है, आपकी मिट्टी है, पत्थर नहीं है, तो आपने अपने इस प्लॉट में अच्छी खासी मिकदार में पानी छोड़ना है ताकि आपकी जो मिट्टी है या सॉइल है प्रॉपर्ली अच्छे तरीके से बैठ जाए। देन आपने उसको लाज़मी कंपैक्टर चलवाना है ताकि बाद में प्लॉट बैठेंगे आपके जो बिल्डिंग है उसमें क्रैक्स नहीं आएँ। और इस चीज़ को एश्योर करने के लिए आपने इसका एक फील्ड डेंसिटी टेस्ट है वो लाज़मी करवाना है। और फिर आपने बिफ़ोर लीन इसके ऊपर जो है टर्माइट ट्रीटमेंट भी लाज़मी करना है, ताकि आने वाले वक़्त में आपके घर में टर्माइट भी ना आए। मज़ीद हम जब ये सारे प्रोसेस कर रहे होंगे लीन वाला और टर्माइट वाला, तो आपको साथ इंशाल्लाह उसके ज़रूर गाइड करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।